Support us today. Odisha's fastest growing web news channel. एक्चुअली कटक पुरी पैसेंजर आसला पुरी से घड़घड़ी चढ़चड़ी मारूला तापर से ऊपर स्टेशन तारटा जाइला गवर्नमेंटर से छिड़ी जा उपर ए तारटा सर्ट कर तारटा को भी छिड़ेदेला छिड़ेदेला लोक यात्री हईराण होती रेलवे बेले आसला बहुत लेट्रे आसी पहुँचले किंतु किसी भी यही कम चली टाइम लगे ठीक ना सेमती ठीक ना 2 घंटा लगे 3 घंटा लगे एवं भी छाड़ी पारे सेमती किसी भी माने ना पुरी आसुलु तो ये बोधे 9:30 समय आसिक ट्रेन लगी से बेलू तो गोटे साउंड है ट्रेन अटकी गला आम भाई कौन प्रोब्लेम जाना देखला तार गुड़ा छिड़की रही एवं आसिक तार सब ऑफिस रू आसिक कम कर प्राय 3टा टाइम हो ट्रेन छाड़ापी कहले आम चलिकी जाऊे वर्षा बोधा है अनेक बेपारी मैंने सब व्यस्त होती भितर कहते आम जो बेपार आसते आम जिनस लस आम भी बहुत क्षति सह पड़ा आमको चाकरिया मान जॉइन करें चाकरी राइट टाइम ड्यूटी करें चल चल तो 3टा पर्यंत यहाँ पड़ो ये ट्रेन बोली समस्ते कहते से ऑफिस जो आसी कर्मचारी मैंने रिपेयर करने से भी कहते 3टा हो तो आम केते टाइम अपेक्षा करूँ से आम पलाऊ जीवु लिंगराज स्टेशन पलैबू से मेन रोड को जाकि ऑटो फटो किसी पाइबू भुवनेश्वर जीव बोली आगे ट्रेन आसूला ये समय हाई एक्सटेंशन तार जो जाटा रेलवे तार उपर पड़ा बेले तार छिड़ी पड़ा जहाँफल एत पर्यटन गाड़ी जाए लोक बहुत हईराण होती अन्य व्यवस्था किसी करनी रेलवे ये 9:30 पाखापाखि हम 9:35 पूरा हईराण निजे किसी लोक जो अर्जेंट कम अच्छे से चली चली गले जहाँ व्यवस्था कर गले आम मैंने लास्ट को आसुचु जाऊँ भावुँ कौन जाम ड्यूटी करूँ बोलिए समस्त आम सरकारी कि प्राइट अच्छा जोटा आम हईराण हो ऑफिस छोट मैंने किसी ये नुह कि जो आम सेसु अच्छी सेसुर आप देखिपे ये गोटे 33 kV लाइन जाइए तार गोटे वायर छिंडी आमर जो रेलवे रो जो आमर जाऊँगी इलेक्ट्रिफाइड लाइन ताऊपर पड़ा द्वारा आम पावर सप्लाई बंद करा पावर सप्लाई बंद है ट्रेन मूवमेंट डिस्टर्ब होती आम कम कर ब्रेकडाउन व्हीकल मैंने विदिन 1 आवर आम रिस्टोर करदे परिस्थिति आमर जिते फुल फ्लेज आम कम करुचे ये टाइप इनसीडेंट तो जनरली एमती हुए नहीं बट आमर ब्रेकडाउन व्हीकल आमर आसिक पहुँची जाइए कम करुचे घंटे भर आम करदे किसी क्षय क्षति किसी आम एपर्तन रिपोर्टेड ना आमर जहाँ देखुं ट्राफिक आमर डिस्ट्रप्शन है ट्रेन मूवमेंट आमर डिस्ट्रप्शन है हठात ट्रेन तार छिड़गला ट्रेन रहीगला आम ऑफिस जापरूनु आसिक घंटे 1.5 घंटा है अटकईक रहीचु ऑफिस जापार हराने चल चलिकी जाऊँ ट्रेन आसला गोटे मेकानिकल ट्रेन आसी तैयारी कर गोटे पट तार आउ 2 पट तार छिड़ी तैयारी ट्रेन छाड़ बोली आमको कहले तेणु आम चल चलिकी ट्रेन जाऊँ ऑफिस डेरी है तेणु चल चलिकी जाऊँ यही सरकार पाखे ट्रेन लाइन छिड़गला लाइन छिड़ा बर्तमान ट्रेन आसी पार्न आम असुविधा पड़ू 45 मिनट अपेक्षा करूँ एवं लाइनटा छिड़ी डिपार्टमेंट जहाँ करेंगे बर्तमान चल चल जाऊँ लांगरू भुवनेश्वर डेली जावास करुँची वर्षा बिजुड़ी होगी आज 3टा लाइन तार कटिगला आम असुविधा करत्री प्राय 300-400 यात्री थे बेसी बेसी हे आम तो बर्तमान आसलु ट्रेन चंदनपुर रेगुलर आम जावास कर तार कौन छिड़गला 3टा लाइन कहते रहीगला 2 घंटा है ट्रेन आज्ञा भिक्षा कौन कर ट्रेन लाइन खराब है कौन कर चल चल आम आउ